ना तुम लोग? अबे ये आतंकवादी है शायद। बंदूकों के साथ क्या खेल रही है? तो हमें तो बिना हथियार के हो जाए। अरे भाई आतंकवादियों, गन को तुम्हें फेंक दिया भाई। तुम्हारी औकात दिखा देंगे। जाओ। अच्छे से हाथों से मुकाबला होगा भाई, देखते हैं कौन जीतता है गाइस। अगर आपको इंडियन आर्मी अच्छी लगती है तो कमेंट प्यारा वाला करना। चलो एक गया भाई, एक रह गया। अरे भाई गाइस इंडियन आर्मी के लिए एक लाइक बनता है गाइस। उन आतंकवादियों की क्या औकात जो हमसे जीत सके? जय हिंद। बहुत बढ़िया गाइस।